समय सीमा का ध्यान सभी रखें जिस तरह से सारंगा म्यूजिक ने रखा है। मैं निवेदन करना चाहूंगा और अब आगे बढ़ते हैं। देव ऑडियो क्या धमाका हमारे लिए लेकर आता है ये हम सुनते हैं। सो देव ऑडियो से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा 3 की गिनती पर ऑन द काउंट ऑफ 3, 2, 1 म्यूजिक प्लीज।